हेलो दोस्तों, हम आज इस होम थिएटर को रिपेयर करेंगे। ये इंटेक्स कंपनी का है। इसका मॉडल नंबर आप देख सकते हैं। इसमें प्रॉब्लम है कि नो साउंड है, ना तो इस बेस में कोई साउंड है ना तो सैटेलाइट स्पीकर में कोई साउंड है, यानी कि सेट में पूरा नो साउंड है। चलिए इसको पहले खोल लेते हैं। चलिए इसका बोर्ड को खोल लिया। अब चेक करते हैं क्या प्रॉब्लम है। देखिए दोस्तों, इधर में एक 20-25 नंबर की दो आईसी लगी हुई है, तो ज़्यादातर यही ख़राब हो जाते हैं। तो हम इसको चेक करके देखेंगे प्रॉब्लम सॉल्व होता है कि नहीं। तो दोस्तों, मैंने आईसी चेंज कर लिया। अब सेटिंग कर लेते हैं, उसके बाद चेक करके देखते हैं प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं। वॉल्यूम का जो नॉब है उसको पहले लगा लेंगे। उसके बाद हम ऑक्सीडेट ले लेंगे। उसके बाद मोबाइल पे गाना चेक करके देखेंगे। हम मोबाइल ले लेंगे और इधर सर्च कर देंगे नो कॉपीराइट NCS सॉन्ग, क्योंकि साउंड में कॉपीराइट नहीं आता है। तो चलिए दोस्तों, चेक करके देखते हैं। हाँ दोस्तों, हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। होम थिएटर एकदम ओके हो गया।